हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ सदाबहार के पत्ते। सदाबहार के पत्ते हर मौसम में पाए जाते हैं और ये सर्दी खांसी के लिए एक घरेलू उपाय है। अगर आपके पेट में इन्फेक्शन है, सर्दी है, खांसी है और छाती में बलगम जमा हुआ है तो उसके लिए ये बहुत ही कारगर उपाय है। हमने करना क्या है, हमने इसका काढ़ा बनाना है। तो चलिए काढ़ा बनाते हैं। हमने क्या करना है, हमने 1 गिलास पानी डालना है। पानी को हम अच्छे से खौलने देते हैं। पानी हमारा खौल चुका है। अब हम इन पत्तों को डाल देंगे। अब हमने इसको अच्छे से उबलने देना है। मैंने इसमें 1 गिलास पानी डाला था। जब तक ये 1 गिलास का आधा गिलास ना हो जाए तब तक हमने इसको उबाल के रखना है। तो देख सकती हैं इसमें झाग आना शुरू हो गए हैं। पानी हमारा उबल चुका है। अब हम इसको ठंडा होने देते हैं। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी, ये नुस्खा मैंने खुद ट्राई किया था, तभी मैंने ये वीडियो बनाया है। मैं चाहती हूँ आप लोगों को भी फ़ायदा हो, तो आप लोग इस नुस्खे को ज़रूर आजमाइए। कितना भी पुराना बुखार हो, खांसी हो, बलगम हो, इसको दूर करेगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दीजिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। अब मैं इसको ठंडा होने देती हूँ। पानी को हमने छान लिया है। अब हम इसमें शहद डाल देंगे, क्योंकि ये बहुत कड़वा होता है तो ये पिया नहीं जाएगा, इसलिए आप 1 चम्मच शहद ज़रूर डाल दीजिए। इसको दिन में 1 बार लेना है और 1 घंटे तक कुछ भी नहीं लेना है। तो लीजिए, हमारा काढ़ा बनकर तैयार हो चुका है। बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।